तो मैं इसको मिस नहीं करना चाहता। अब थोड़ी बेनली 600 TNT चलाने वाले हैं। क्या तुम आगे रहोगे, मैं तुम्हारे पीछे रहूँगा। इसी साल का मॉडल है ये। अभी ऑलमोस्ट जयपुर से 50 किलोमीटर पहले होंगे हम लोग। तो अपन क्या रहने वाले हैं, अपन पीछे रहने वाले हैं। हाँ, थोड़ा अब आराम मिल रहा है अपने को सच्ची में पोस्चर वाइज। टू बी ऑनेस्ट पोस्चर में तो बहुत आराम मिल रहा है। एक ये अपनी शिफ्ट भी अपनी है, जहाँ राइड पे जा रहे हैं तो उसी राइड के दौरान ये ब्लॉग बना रहा हूँ मैं। जैसा आप लोगों को मैंने पहले बताया, स्टोरीज़ में भी डाल के बताया कि सांबा लेक जा रहे हैं हम लोग। तो उसी में थोड़ा थक गया था मैं अपनी R15 वर्जन 3 चलाते चलाते, और सोचा एक ब्लॉग भी बन जाएगा इसी बहाने 600 चला के। पोस्चर वाइज तो सीरियसली यार बहुत आराम मिल रहा है यार, बहुत ज़्यादा आराम मिल रहा है पोस्चर में ना। और अभी दूसरे गियर पे है और साउंड तो अमेजिंग है। सचिन भाई अपनी R15 वर्जन 3 चला रहे हैं सामने, और हम उनकी बेनली 600 आई। पावर ज़्यादा है सच्ची में। पाँचवें गियर पे चल रही है, स्मूथ ही चल रही है। तो ये पुलिस वालों ने पता नहीं किस बात का जाम लगा रखा है यहाँ पे। भाई को देखो फुल एक्सपल्स के मजे लेते हुए, फुल एक्सपल्स के मजे लिए जा रहे हैं। फुल ऑन तो मज़ा आ रहा है यार बाइक को चलाने में। टू बी ऑनेस्ट यार साउंड एकदम अमेजिंग आ रहा है, फुल ऑन साउंड अमेजिंग आ रहा है। मज़ा ही अलग लेवल का आ रहा है। 93 पर चल रही है। और अपने R15 वर्जन 3 रहती है इस टाइम पे तो 90 पर छट्टा क्या डाला, चलने दो। फिर इसमें तो रेस है कि बार बार रेस छोड़ना पड़ रहा है। टूरिंग के लिए एक अच्छा बाइक है ये। देखो टेक्निकल तो यार देखो अपने को ज़्यादा नॉलेज है नहीं कि कितनी bhp है क्या है वो, अपन देखो टेक्निकल नहीं जानते मेरे को ना। कंफर्टेबल फील हो रहा है, मज़ा आ रहा है भाई इस राइड का ना सच्ची में यार। ये राइड ना ऑसम रहेगी यार, 26 जनवरी की राइड हमेशा याद रहेगी। तो इसलिए नहीं ये बेनली चला रहे हैं, बट ये राइड कुछ है ही ऐसी, मतलब अमेजिंग है। जो रात में अभी मज़ा आएगा, जब पहुंच जाएंगे तब और मज़ा आएगा हमें वहाँ पे जाके, क्योंकि सांभर वगैरह करेंगे हम मज़ेदार। वहाँ पे कैंपिंग करेंगे तो अलग ही मज़ा आने वाला है यार इस ब्लॉग में ना। मतलब क्या बताऊँ मैं यार, मतलब मैं शब्दों से बयान नहीं कर पा रहा हूँ इस चीज़ को ना अपनी। फुल ऑन मज़ा आ रहा है एकदम यार, कोई टेंशन नहीं है। एक तो दिल्ली से बाहर निकल के अलग ही रिलीफ मिलता है यार, सब सच्ची बात तो ये है।
बहुत रिलीफ मिलता है। सही में यार मज़ा आ रहा है यार, इस बाइक के साथ ना औसम मज़ा आ रहा है। तो प्रैक्टिकली यार कंफर्टेबल बाइक है, टूरर में यूज़ की जा सकती है, जैसा कि अभी हो ही रही है टूरिंग के लिए यूज़ की जा सकती है। हाँ थोड़ा सा यार ये है, जेब गर्म भारी होनी चाहिए इनलाइन फोर्स 600 सीसी को टूरर में यूज़ करने के लिए। अगर वो है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सही बाइक है काफ़ी। और देखो वो उसका टोरा ही अलग है। वर्जन 3 का टोरा तो बिल्कुल अलग है ही यार, ये बात तो माननी पड़ेगी। बट थोड़े टाइम बाद ना यार देखो सच्ची बताऊँ, हम लोगों ने थोड़ा लेट कर दिया और रात के सोया भी नहीं हुआ मैं, तो उस वजह से थोड़ी सी थकान हो गई। और फिर बैग टांगा हुआ था जिसमें लैपटॉप था, बहुत सामान था, तो बैक पेन हो गई, तो इसलिए अब वो नहीं राइड कर पाया मैं। बात ये थी। तो अब बैग रखवाया है, गाड़ी में डाला है बैग, लैपटॉप बैग, एक बैटरी लिया एक्स्ट्रा ताकि ब्लॉक कर पाऊँ। बैटरी निकाली उसमें से, बाकी बैटरी चार्जिंग में लगा दी है। तो मज़ा आ रहा है थोड़ा सा ना, सही मज़ा आ रहा है यार काफ़ी। सही है यार, मतलब एक सुपर बाइक को चलाने का मज़ा तो होता ही है। साउंड और इसमें एक्सेल लगे हैं तो उस वजह से ना ज़्यादा लाउड भी नहीं है, ये स्मूथेस्ट साउंड आ रहा है इसका ना, जो कि झेला जा सकता है। अगर इसमें एससी प्रोजेक्ट लगा होता है जैसे कि 10R में लगा हुआ है, तो वो शायद यार इतना लंबा झेलने में ना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, मेरे को ऐसा लगता है कहीं ना कहीं। बाकी तीनों में अच्छा चल रहा है। और पीछे एक्सपल्स है एक और। तो इस ब्लॉग को भी ख़त्म करते हैं यार, मतलब बहुत सारे ब्लॉग्स बन रहे हैं, समझ नहीं आएगा मेरे को कौन कौन सा ब्लॉग डालना है, कौन सा डालना है। ये मतलब वीडियो का पार्ट नहीं रहेगा, शायद रहे ना रहे पता नहीं है, बट बहुत सारे ना ब्लॉग बन चुके हैं अभी तक, और पता नहीं इसमें से कौन सा एडिट होकर डलेगा। बट यार हाँ एक चीज़ बोलना चाहूँगा भाई, देखो यूट्यूब पे तो बहुत चीज़ें बाद में आती हैं, और कई चीज़ें ऐसा होता है आती भी नहीं है। यूट्यूब पे वीडियो अपलोड भी नहीं होती, कई चीज़ें अपनी ऐसी हैं, कई वीडियोस। बट हाँ इंस्टा स्टोरीज़ और इंस्टा पोस्ट वो जरूर अपडेट्स होते हैं अपने ना, तो फटाफट से ना यार जाके फॉलो कर लो वहाँ पे। यहाँ आईडी आ रही है, ब्लास्ट ब्लेजर आईडी है, चैनल का नाम विन्नी व्लॉग्स हो गया है। थोड़ा सा देख रहे हो बाइक का फायदा। बाइक में पावर भी है, थोड़ा संभल के रहना पड़ेगा इसके साथ, क्योंकि R15 से बहुत ज़्यादा पावर आ गई एकदम से हाथ में, तो बी केयरफुल रहना पड़ेगा। क्योंकि यार ये मशीन है, इसको जैसे आप चलाओगे वैसे ही चलेगी ये, इसको रिस्पेक्ट दो करता है। तो ये भी आपको रिस्पेक्ट देगी, सीधी सी बात है। सिंपल सा है रूल यार, गिव रिस्पेक्ट टेक रिस्पेक्ट। तो यार अभी के लिए यार इस ब्लॉग को ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थोड़ा सा इसकी आवाज़ भी सुन लें, थोड़ा मज़ा ले लें जयपुर की रोडों पे बेनेली का, बेनेली 600 का थोड़ा जयपुर की रोडों पे मज़ा लें। कभी कभी मिलता है ऐसा मौका, रोज़ थोड़ी मिलता है, तो आप लोगों को भी तो दिखाना बनता है ना।